I am in it just fine. Hard enough now we get it. So in this video, I'm going to talk about this rocket among non-CPR supporters immediately. So that's a deal among non-CPR supporters. So to something now so put up that and that. Now put up a direct yes supporter to make this continue. But that's a yes support. So yes supporter that year, Basmati life, and I have supporter that year of all the writing from India. Something that I think there, Master Divine Supreme as supported it. Okay. So, on my three companies, get here or get a business there. Main business on the Apple Matagia. Maki or get a income business there. Business environment or a get in the Nikine Apple, company, anyone, Yafu. Partnering report of Dalutan. Partnering Yafu and report of Dalutan there, up company, business environment, or method, it is some class. Okay. So this video will be helpful. ต่อไปเอ็กไบกัสแนวโยบายมาแค่ผมมาตั้งว่าตัวใช่ไหมแบบผมมีสายมาที่มาตั้งว่าแต่ยังกันเอเนเนสไหมแบบผมมีสายมาที่มาตั้งว่าแต่ยังอัพผมเนี่ยต้องมีฟันยังสั่นโอเวอร์นี่ดูว่าคือต้องมีฟันยังสั่นนี่เกิดขึ้นเนี่ยว่าจะเป็นนี่เกิดขึ้นไหมแต่ผมน้องแบบผมตัวใช่ไหมนี่ก็ต้องมาตั้งสัตว์แนวอะไรแบบผมเองแล้วก็สั่นนี่เกี่ยวกับความเป็นเกี่ยวมีแล้วก็ไลฟ์แอนด์ดาวน์แล้วก็สั่นแบบนี้ขนาดผมน้องตัวใช่ไหมนี่ก็ต้องมีนะตัวใช่ไหมโอ้ยสับแม่กันแล้วก็ถือแฮกเลยนะไม่ได้ออกมาเป็นบรรดาแบบแค่ยังได้บิลกันเลยทีเดียวยังแปลกันอยู่แฮะเห็นไหมโดยยังแปลกันแฮะแฟลกแปลกันของสับแม่กันแฟลกแปลกันเนี่ยน้องสับแม่กันเออโบเบทบาร์ตาร์เกตเป็นอะไรก็เป็นตาร์เกตตั้งแต่สับแม่กันสับเนี่ยโอ้ไม่ได้ว่ามันตาร์เกตตั้งแต่สับแม่กันสับเนี่ยฮะจะสับบาร์มันคือกาเซ่กันยาเซ่นี่แล้วก็ออกมาเป็นบัวแปดขั้นตอนในต้นปีถึงไหนโอ้หัดเราผมพูดเรื่องนี้หัดตาเรื่องต้องแปดขั้นตอนในต้นปีถึงไหนแต่แปดขั้นตอนไหนครับในต้นปีนั่นเบเกิลเป็นกับใหญ่ครับเป็นเบเกิลแต่ยาสแนมจันทร์ก็เรียกจันทร์ยังยาสในเอ็นสปาร์ตมีปิดได้ไหมยาในกองแสดงไหมโลกของแปดนู้นทันเป็นไฟโลกนู้นทันเป็นไฟพลัสเอ็นสปาร์ตมาสนู้นทันเป็นไฟพลัสเอ็นสปาร์ตมาสนั่นตาเรื่องต้องอัพตั้งไหนก่อนAlready picked up Mubar, eh? Making it there, gazing it there. Already Mubar, okay? Mustn't Mubar, okay? At last, Mubar, mustn't Mubar, okay? Oh, Mubar, keep that target, it's so bad. It's so bad, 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 it's so bad,มันคิดกันเป็นแบบแบบธรรมดาเดียวแบบแต่ตัวเป็นตาร์เก็ตธรรมดาเดียวตาร์เก็ตเป็นก๊าซแกนคุณเรียกกันแน่โมมี่ไม่ได้อาบุเฟอร์กันไม่ได้อาบุโมมี่ธรรมดาดีครับตาร์เป็นสต็อปนะคนนั้นเนี่ยโอ้ยนั่นไม่ไม่อาบุนะเอ็กซ์สแตนดิ้งมาตั้งว่าเอ็กซ์โบนัสไม่อาบุเดนุเอ็กซ์ไม่อาบุสแตนดิ้งมาตั้งว่าที่ครับแก๊สนั้นใบต่อสุดเอ็กซ์ใบก็ต้องเป็นสต็อปอะไรแก้วอะไรแบบนั้นอันนั้นไม่อยากเป็นใบเกียร์นะจริงๆโนโก้เนี่ยไม่โกรธมันเรียกมาสใบเกียร์ปฏิบัติธรรมแฟมเนสวันนั้นพี่อับเนี่ยตัวสุดท้ายเป็นไหนกี่อันยุบยุบที่เกิดขึ้นเนี่ยมีคลินิกอาร์ตเนี่ยอย่างนี้พี่เอ็กซ์ครับแล้วก็เอ็กแกะกันเลยนั่นน่ะเป็นคลินิกอาร์ตตรงนี้กันว่าโอ้ยฝ่ายกันดีอะไรนี่เดี๋ยวเราชอบกันเนี่ยโอ้กับเบลกองไปแล้วเบลกองเลยหันตาสุดมาเกียร์แต่เดี๋ยวพี่อับเนี่ยคุณไปกันอ่ะคุณไปกันนี่ก็ว่ายุบเฟ้นซะเกียร์นั่นน่ะตัวพี่อับเนี่ยอันนั้นยังไม่ยอมไม่มีใบกิ๊กเลยเบลกาวนั่นเบลกาวก็อาเล็บไปหิเบลกาวก็อาเล็บไปหิใบกันเนี้ยคืออันนี้ไม่สังเกตมันก็โน่นเบลกาวอาเล็บจะมาเอ็กคูนแบ็กก็เบสเกียร์ที่โน่นที่ก็เบลกาวก็อาเกียเอ็กคูนแบ็กอาเล็บกูคูนแบ็กไปอาเกียคูนแบ็กไปมาเอ็กก็เบลกาวก็อาโอ้นั่นยอมไม่ยอมตั้งเป็นใบกิ๊กเลยโอ้ที่มาเลยแค่นั่นยอมเป็นใบไม่ได้กิ๊กตัวอยากมีการว่าเอ็กบูดงซับคูนแบ็กอาเล็บก็นั่นเบสเกียร์นั่นยอมมันงานเลยตัวไปงานเลยก็ยากนะโอ้ยนี่เอ็กคูณแบ็ก
एडमिशन हो गया, एक क्वीन बैक क्या हो गया, एक क्वीन बैक एडमिशन हो गया, हाँ उन्होंने 255 में बाय किया, क्योंकि लोग थे 255 में बाय किया, उन्होंने 255 में बाय किया तो, और मैंने सोचा कि नहीं मेरे को क्वीन बैक आ देखो तब मैं बाय करूँगा, तो उन्होंने यहाँ पे बाय किया, एक क्वीन बैक आया, एक दूसरा क्वीन बैक का वेट किया, फिर पति हो गया, तो आप वो यहाँ पे बाय कर सकते हो, वो यहाँ पे बाय कर सकते हो, यहाँ पे 355 था, 355 चल रहा है, उन्होंने 255 में बाय किया, मैंने 255 में बाय किया, वो आप यहाँ पे 355 में बाय कर सकते हैं, बाय करती हूँ, फिर यहाँ पे और पुल बैक आया, एक पुल बैक आया, पुल बैक के बाद एक तो फिर सा एक ब्रेकआउट आ गया, ठीक है, तो वो यहाँ पे बाय कर सकते हैं, मैं इतने सारे अपॉर्चुनिटी कहाँ कहाँ पे आप बाय कर सकते हैं, एक तो ब्रेकआउट कार्ड में बाय कर सकते थे, ब्रेकआउट कार्ड में बाय कर सकते थे, दूसरा एक ब्रेकआउट कार्ड में पुल बैक के बाद ब्रेकआउट है, यानी 255 है ना, ब्रेकआउट आया फिर पुल बैक अगेन, एक तो ब्रेकआउट, तो 255 में बाय कर सकते थे, उन्होंने 255 में बाय किया, 255 या 260 कहीं पे भी है ना, 260 मानने 265 है ना, मैंने 265 तक तो बाय किया, अच्छी बात है, हाँ आप ही बाय कर सकते थे, नहीं आप ही बाय किया, तो उसके लिए एक और नहीं है उनके लिए, यहाँ पे आप बाय कर दो 355 में, और फिर हो सकता है कि आपने यहाँ पे बाय किया वही नीति आने लग गए, नीति आने लग गया, अगर कहो प्रैक्टिकली मैं आपको बताऊँ प्रैक्टिकली, तो यहाँ पे बाय करेगा 355 में, तो फर्स्ट प्रॉपर्स ये होना चाहिए, ये वाला पुल बैक होना चाहिए, यानी कि 299 299 फर्स्ट स्टॉप लॉस होना चाहिए, यानी कि अगर वो यहाँ पे बाय करता है और 299 के नीचे आने लगता है तो आप बाहर हो सकते हो, अगर आपको कंपनी पे विश्वास है, अगर आपको कंपनी पे ट्रस्ट नहीं है, तो अगर आपको कंपनी पे विश्वास है, कंपनी पे विश्वास है और पता है आपको कि अभी तो ब्लैक पैसे का तो मेन टारगेट है, यानी कि 105% अभी कंप्लीट नहीं हुआ, वो टारगेट अभी मिला नहीं है, तो और यहाँ पे आपने बाय किया और ये नीचे आने लग गया और स्टॉप लॉस भी हिट हो गया, स्टॉप लॉस हिट हो गया, मतलब आपके दिमाग में ये भी है कि हाँ अभी मेरे टारगेट में हिट नहीं हुआ तो मैं यहाँ पे कहीं पर बाय कर लूँ, कहीं भी बाय कर लूँ, इतना नीचे बाय कर लूँगा उतना फायदा है, इतना नीचे बाय कर लूँगा उतना फायदा है, तो यहाँ पे कुछ अमाउंट आप यहाँ पे बाय कर लूँ, अगर अगर ये नीचे आता है यहीं पर कहीं पर भी आता है वहाँ और बाय कर देना, वो बाय कर देना है ना, बस 255 के नीचे मत आए, 255 कह रहा हूँ, ये तो पुल बैक है ना इसका नीचे, यानी कि आप मान लो 230 हाँ 236 के नीचे, या फिर आप मान लो 220 के नीचे आप बाय बैक, 230 हाँ 236 230 के नीचे आप बाय बैक करना, 230 के नीचे आप बाय बैक करना, 230 के ऊपर, 230 के ऊपर कहीं पर आप बाय कर दो, 230 के ऊपर आप कहीं पर बाय कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, कंपनी अच्छी है, कंपनी के बारे में आपको बता दूँ, कंपनी फाइनेंशियल के बारे में भी आपको बता दूँ, ठीक है, प्रैक्टिकली मैंने आपको सारी बातें बता रही, इतनी बातें मुझे बता दी, बिल्कुल बाय का तो हमें सब बाय कर दो, कोई दिक्कत नहीं वाली बात नहीं ना, और कैसा कैसा बाय करना है वो मैंने बता दिया, प्रैक्टिकली मैंने आपको बता दिया, ठीक है, अब यहाँ पर बाय कर दो, और नीचे आता है धंधा में, और धंधाने वाली बात यह है आने दो ना, 230 तब तक ये 230 के ऊपर है, तब तक आप कहीं बाय कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, और अपना बैंक पे आ गए तब अब मेरे करो फिर है ना, बैंक पे आ गए तो पता है ना आपको 105% का टारगेट है, कहाँ से जहाँ से यहाँ से 235 में कैलकुलेट करेगा, 235 235 है ना ये यहाँ पे है ना, जहाँ पे ये मेकआउट से आते हैं ना, तो 235 कैलकुलेट करेगा 105% कितना होता है ना, तो यहाँ है ना, तो कंफ्यूज ना आना, कंफ्यूज मत होना, मैं आपको तुम्हें सिंप्लीफाई करने के लिए ये बता देता हूँ, ये 235 के ऊपर पर या फिर आप 230 हाँ 230 से ही कैलकुलेट कर लेना, दो टारगेट है 230 प्लस 105% का टारगेट, वो आपका मेन टारगेट है, 230 प्लस 105% कितना हुआ, 100% मान लो हटाओ, 100% मान लो कितना हुआ, 230 का डबल कितना हुआ, यहाँ पर हुआ 460, 460 हुआ, तो वो आपका मेन टारगेट है ना, तो आप कहीं कहीं बाय कर लो, यहाँ पे कहीं भी बाय कर लो ना, तो बाय का अभी अभी तो कंफर्मेशन है, अभी तो बिल्कुल बाय कर दिया, उसके बाद फिर अगर नीचे आता है तब भी आप और बाय कर देता,
हमें गेम निकाल कर पर दिखाओ, गेम निकाल कर पर दिखाओ ना, तो आप मेरे दोस्तों ये मेरे का सपोर्ट है, येनू कलर का लेंगे ना, हाँ तो दोस्तों ये मेरे का सपोर्ट है, हाँ यहाँ पे तेरे पे आ सकता है ना, यहाँ पे बाय करूँ तो नीचे में आ सकता है, कोई नहीं मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको कंप्लीट फाइनेंस बताता हूँ, टाइम कितना हुआ, और मेरे 10 मिनट हो गए, कोई अब मैं आपको कंप्लीट फाइनेंस बताऊँ। स्टॉक का पी वी एस है 16 16.5 और अगस्त का पी वी एस है 35, पी वी एस पी वी एस पी वी एस के अकॉर्डिंग, पी वी एस के अकॉर्डिंग ये स्टॉक अगर वैल्यू है, अगर वैल्यू यानी कि सस्ता है ना, ये कंपनी हमें सोना में मिल रही है, पी वी एस यानी कि पी वी एस यानी कि पी वी एस अगर इस समय कंपनी का पी वी एस कंपनी का पी वी एस सोना है, उसका मतलब क्या हुआ, 1 रुपये कमाने के लिए हम 16 रुपये गिर रहे हैं, 1 रुपये कमाने के लिए हम 16 रुपये हम पे कर रहे हैं, 16.5 रुपये हम पे कर रहे हैं, और अगस्त का पी वी एस 35 है, अगस्त में यानी कि अगस्त में पी वी एस यानी कि इस अगस्त में बाकी कंपनी का जो पी वी एस है बाकी स्टॉक का, इस अगस्त में बाकी कंपनी का पी वी एस है 35, यानी कि बाकी कंपनी को हम 35 रुपये गिर रहे हैं 1 रुपये कमाने के लिए, तो ऑब्वियसली ये ऑब्वियसली बात है, इस कंपनी को हम कम पे कर रहे हैं, तो हमें ज़्यादा वैल्यू मिलेगी कि हमें कम पे करना पड़ रहा है ये कंपनी को बाय करने के लिए, है ना, तो अगर वैल्यू का अच्छी बात है। गैप टू इक्विटी, गैप टू इक्विटी कंपनी के ऊपर गैप टू इक्विटी 0.07 है, 0.07 क्योंकि बोल सकते हैं कंपनी के ऊपर कोई कर्जा नहीं है, ना के बराबर कर्जा है, कंपनी के ऊपर कोई लोन नहीं है, कर्जा नहीं है, बहुत अच्छी बात है। आर ओ ई रिटर्न ऑन इक्विटी, रिटर्न ऑन इक्विटी आर ओ ई 20%, 20.5% का आर ओ ई है, क्योंकि बहुत अच्छा है, कितने 5 सालों का, कितने 5 सालों का ऑनलाइन एवरेज आर ओ ई है 20%, और इस साल का आर ओ ई है 17%, बहुत अच्छा है, काफ़ी अच्छा आर ओ ई है, नो डाउट तो काफ़ी अच्छा आर ओ ई है ना। अब प्रॉफिट का 900 दिखा सकता हूँ कितने का साल होगा, तो 2013 का 2013 में सेल्स हुआ करता था 272 करोड़, और आज के समय में इनका इस कंपनी का सेल है 1500 करोड़, है ना, अगर 300 मान लो तो 300 मान लो तो 3.5 का 15 होता है, 5 टाइम्स ग्रोथ है, मोर देन 5 टाइम्स, मैंने 300 मैंने इसमें लॉगआउट कर दिया, मोर देन 5 टाइम्स मैंने स्पैम्स मोर लो स्पैम का ग्रोथ है ना, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में 24 करोड़ का हुआ करता था 2013 में, और आज के समय में 156 करोड़, आज के समय में बहुत अच्छा ग्रोथ है, काफ़ी अच्छा ग्रोथ है, इसमें 5% का ग्रोथ है, नेट प्रॉफिट हुआ करता था 12 करोड़, और आज के समय में 111 करोड़, 10 टाइम्स का ग्रोथ है देखा जाए तो, ऑलमोस्ट 10 टाइम्स का ग्रोथ है, ठीक है। पहले का सेंटर मैं आपको दिखाऊँ, हम बोलोगेस काफ़ी कम है, 48 करोड़ का बोलोगेस है ना, और विकनस क्या है, विकनस यानी कि विकनस यानी कि एकोमुलेटेड प्रॉफिट यानी कि कंपनी ने इकट्ठा किया हुआ प्रॉफिट, कंपनी ने इकट्ठा करके रखा हुआ प्रॉफिट, तो कंपनी कंपनी का जो वो है आज के समय में 65 करोड़ ग्रोथ है, काफ़ी अच्छा ग्रोथ है, 2013 में 42 करोड़ आज के समय में 665 करोड़ का बिजनेस है ना, बोरोइंग काफ़ी कम है उसके मुकाबले, और कैश फ्लो भेज देते हैं, कैश फ्लो ये थोड़ा नेगेटिव है, कैश फ्लो नेगेटिव है, कैश फ्लो क्या होता है, कैश फ्लो होता है वो कंपनी का जो मेन बिजनेस है, तो एक्चुअल में कितना कैश आया उसमें बोलते हैं कैश फ्लो ऑटोमेटिक एक्टिविटी, ये नेगेटिव है यानी कि ये साल कोई कैश अभी आया नहीं है, कैश नहीं आया, वो बाद में आ जाएगा, बाद में भी आना आएगा ना, देखो बीच में पॉजिटिव भी है नेगेटिव भी है, खैर कोई भी नहीं है, इतना तो हमें पता है कि कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी है, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, ठीक है। आप इन्वेस्टमेंट देख लेते हैं, मैक्सिमम शेयर प्रमोटर के पास है, प्रमोटर यानी कंपनी के मालिक, मैक्सिमम शेयर कंपनी के पास, कंपनी के मालिक के पास है, FII का भी पैसा लगा हुआ है, उन्होंने निकाला हुआ है थोड़ा सा पैसा, उन्होंने निकाला हुआ है, अपना शेयर कम किया हुआ है FII ने, है ना, उन्होंने बजा रखा था,
मैंने बताया था ना यहाँ से नया रास्ता चलना, 2-3 महीनों में 3 महीनों में मैंने थोड़ा कम कर दिया। हाँ, डी आई आई यानी कि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल, एफ आई आई यानी कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल, डी आई आई यानी कि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल। उन्होंने अपना स्टेप काफ़ी बताया बताया हुआ है, पेंडम इनके पास बिल्कुल भी नहीं था। अब देखो कितना बाकी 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 सुनियर पब्लिक के पास है, ठीक है। फतेह मेरिट काफ़ी अच्छी है, बस कैश में ये है कि इस साल 2024 में, 2024 में फाइनेंशियल ईयर में कंपनी के पास कैश नहीं था, कैश यानी कि कैश फ्लो नहीं था, कैश फ्लो है ना। बाकी बैलेंस शीट में तो कैश हो गई, बैलेंस शीट में तो है ना कैश फ्लो। कंपनी को मेन बिजनेस है ना, उसमें एक्चुअली में कोई कैश नहीं आया, कैश रियलाइज नहीं हुआ। कंपनी को मेन बिजनेस है, वो बिजनेस मेन ऑपरेशन है, उसमें एक्चुअली में कैश नहीं आया। बस ये तो हाँ ऐसा लगा, अच्छा कोई नहीं, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, कैश बाद में आ जाएगा है ना, कैश बाद में आ जाएगा कस्टमर से। तो बगैर मैंने कंपनी में काफ़ी सही लगी, आर ओ ए काफ़ी अच्छा है, गैस बिल्कुल भी काफ़ी सही है, उसका पी वी एस भी काफ़ी अच्छा है ना। तो बगैर मैंने में सही लगी कंपनी। बाकी आप उसमें करने से पहले आप अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से सलाह मशवरा आप ले लेना, और बस अगर आपको का वीडियो सही लगी, पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। बाकी अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया तो अभी के अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, है ना। थैंक यू सो मच।